अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज मैं बना रही हूँ पोटैटो की रेसिपी चाइनीज़ स्टाइल से। रेसिपी का नाम है पोटैटो टोस्ट चाइनीज़ स्टाइल से। तो उसके लिए आपको ये छोटे छोटे पोटैटोस चाहिए, बड़े वाले नहीं चाहिए। जैसा कि ये बड़ा है, जो बड़े वाले नहीं चाहिए, छोटे से छोटे पोटैटो चाहिए। इन्हें मैंने बॉईल कर लिया था, अब ये ठंडा होने के लिए रख दिए हैं। आधा किलो पोटैटोस छोटे साइज़ के, और 1 अदद गाजर, 1 अदद खीरा, ऑनियन, हाफ 2 से 3 अदद सब्ज़ मिर्चें, 3 अदद सब्ज़ मिर्चें, सलाद के पत्ते, सौंफ, कलौंजी, थोड़ा सा अदरक, 1 जवा लहसुन का, थोड़ा सा धनिया, और तकरीबन थोड़ा सा मैंने ये लिया है गुड़। और इसमें इस्तेमाल करेंगे बेक पाउडर वालों का सोया सॉस, चिली सॉस, एक्स्ट्रा वर्जिन ऑयल, कुकिंग ऑयल है ये पॉन्ड्स वालों का, ऑलिव्स ऑयल है। तो हम स्टार्ट करते हैं अपनी कुकिंग को। जी वेल, सबसे पहले आपने करना क्या है, ये ऑयल पोटैटोस लेनी है, और पोटैटोस लेके आपने करना कि इसको ये देखिए हाथ पे रखना है और ऐसे पिच करना है। ऐसे बहुत ज़बरदस्त रेसिपी बनती है ये। इनके छिलके आपने नहीं उतारने, ये छिलकों समेत ही आपने इसको ऐसे करते जाना है। फिर मैं बताती हूँ, ऐसे दबाया, पोटैटो बन के आपने इनकी शेप्स जो है वो सही कर लेनी है। ऐसे साइड से ऐसे कवर कर लें। ये बॉईल किए हुए पोटैटो है, ऐसे गरम जो होते हैं ना वो जल्दी मैश हो जाते हैं। ये ज़रा ठंडे हो चुके हैं। अच्छा जी, इसी तरह आपने इनकी शेप्स बना लेनी है लाइक दिस। इस तरह आपने इनकी छोटी छोटी सी ये टिक्कियाँ बना लेनी है मैश करते हुए। इसको ऐसे दबाना है, ऐसे दबा के फिर आपने इसको बिल्कुल सेट कर देनी है टिक्की। अच्छी तरह इनको सेट कर लें, टिक्की बना लें इसकी, ताकि जब हम इसको फ्राई करें तो ये बिखरे नहीं। अच्छा, ये मैंने थोड़ी सी बना ली है, बाकी साइड पे कर लूँगी। अब आपने करना क्या है, एक पैन लें, स्टोव ऑन करें, ऑयल डालें, इसको फुल गर्म करें और चेक कर लें कि ये पक चुका है या नहीं। हम थोड़ा सा इसमें दाना डाल दें। हाँ, अच्छी तरह ये पक चुका है। बिल्कुल गर्म हो तो फिर ही आपने इसमें पोटैटोस डालने हैं। तो अब हम इसमें पोटैटोस डाल देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए, फुल आंच पे इनको पका लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसको अच्छी तरह दोनों साइडों से फ्राई कर लें। जब तक ये फ्राई हो रहे हैं हम बाकी वेजिटेबल्स की कटिंग कर लेते हैं। गाजर लें, इस तरह शेप में काट लें। आप इसमें शिमला मिर्च भी इस्तेमाल कर सकते हैं, गाजर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बहुत टेस्ट आता है। चाइनीज़ खानों में ज़्यादातर वेजिटेबल का इस्तेमाल ज़्यादा किया जाता है। तो ये देखिए, इस तरह आपने ये गाजर शेप में इस तरह काट
लेनी है। और खीरे को भी आपने धो लेना है अच्छी तरह। फिर आपने इसकी इस तरह कटिंग, मुझे ये ग्रीन वाली साइड ज़्यादा चाहिए। हमें ये वाली साइड चाहिए, ये भी हम इसको शेप में हमने कुछ ये ले ली। और ऑनियन इसको हमने गोलाई में ही काट लेना, मतलब ऐसे। अगर ग्रीन ऑनियन है तो वो भी सबसे बेस्ट है। ये भी हमें थोड़ा सा चाहिए, ये इस तरह, ये हो गया कुछ इस तरह। जी बस हम ये चेक कर लेते हैं कि कितने ये क्रिस्पी हो गए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। इसको ज़्यादा आपने डार्क नहीं फ्राई करना, बस लाइट सा आपने इसे फ्राई कर लेना है, गोल्डन ब्राउन कर लेनी है। चलिए, इट ऑलमोस्ट डन। अब हम इसे निकाल लेंगे। पोटैटोस फ्राई हो गए हैं। अब आपने एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल यूज लेना है, तकरीबन 2 टेबलस्पून। स्टोव ऑन करें, ऑयल डालें। अच्छा, ऑयल चूँकि गर्म हो गया है तो इसमें हमने ये डाल दिया सौंफ 1 चुटकी और 2 चुटकी सौंफ, अजवाइन 1 चुटकी। इसको पका लें। अच्छा फ्लेवर आ रहा है। अब आपने ये करना क्या है, 1/2 टीस्पून अदरक 1/2 टीस्पून, गुड़ 1/2 टीस्पून, लहसुन 1 जवा तो भी हम डाल देते हैं। लहसुन को अच्छी तरह आपने इसको भून लेना है, लहसुन को, अदरक को। और इसकी बहुत ज़बरदस्त खुशबू आती है। लहसुन जो आपने डालना है, ये देखिए बारीक बारीक करके इस तरह, 1 जवा लहसुन का। चलो, इसके बाद लहसुन डालने के बाद खुशबू बहुत ज़बरदस्त आ रही है, गुड़ भी मेल्ट हो गया। अब आपने इसमें करना क्या है, ये गाजर, 1 अदद गाजर और खीरा इसमें डालें और प्याज। और ये सलाद के पत्ते इसमें हम कटिंग करके डाल देंगे। इसके बाद आपने करना क्या है, इसमें आपने सोया सॉस 1/2 टीस्पून, चिली सॉस 1/2 टीस्पून, और अब हम इसकी मिक्सिंग करेंगे। ये बहुत ज़बरदस्त खुशबू आ रही है। लास्ट में आपने करना क्या है, इसमें टोमेटो केचप
हाफ टी स्पून ज़बरदस्त फ्राइंग हो रहा है, ज़बरदस्त खुशबू आ रही है। अब आपने करना क्या है, इस कंडीशन में आके आपने थोड़ा सा इसमें नमक ऐड करना है। इसमें मैंने तमाम क्वांटिटी हाफ टी स्पून की बताई है। नमक भी आपने डालना है हाफ टी स्पून, और सब्ज़ मिर्चें आपने इस पर काट के 2 सब्ज़ मिर्चें, अगर आप ज़्यादा स्पाइसी खाना पसंद करते हैं तो 3 सब्ज़ मिर्चें भी डाल सकते हैं। मैंने 2 सब्ज़ मिर्चें ऐसे, एक को गुलाई में काट लिया और एक को इस तरह शेप में काट दिया, दोनों शेप्स में काट दिया। अच्छा, यमी, बहुत टेस्ट आ रहा है, जबरदस्त। ये देखिए कितना जबरदस्त ये आ गया। नमक बिल्कुल सेट है, मिर्च भी सेट है। अब हम इसमें ये सारे इसमें डाल देंगे जो हमने पोटैटोस को फ्राई किया। अब आपने करना क्या है, इनको अब ये हमारे पोटैटोस रेडी हो गए हैं। अब हम इन्हें डिश आउट कर देंगे, स्टोव ऑफ कर देते हैं। ये है हमारे चाइनीज़ पोटैटो टुक। इसमें थोड़ी हम गार्निशिंग करेंगे धनिए की। बहुत टेस्टी फ्लेवर आ रहा है। थोड़ा सा अदरक स्प्रिंग कर देंगे क्रश किया हुआ, और केचप के साथ या मेयोनीज के साथ इसे सर्व करें। बहुत टेस्टी बने हैं। उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़। थैंक्स फॉर वॉचिंग।